दोस्तों आज हमारे पास है टेक्नो का स्पार्क गो 2020 मोबाइल। दोस्तों ये साउंड का प्रॉब्लम है, साउंड का ही प्रॉब्लम है और ये माइक का ही प्रॉब्लम है। कोई भी साउंड यहाँ पे देखिए आज नहीं आ रहा है, तो चलिए फटाफट से खोल लेते हैं इसको। पहले तो आपको एक बार स्विच ऑफ करके ऑन कर देना है। अगर उसी से भी ठीक नहीं होता है तो भी आप खोल के चेक कर सकते हैं। खोलने के बाद सबसे पहले आपको जो रिंगर है, रिंगर को टेस्ट करना है। मल्टीमीटर को आपको बजर मोड पे सेट कर देना है। सेट करने के बाद आपको दोनों प्रोब को रिंगर के दोनों साइड लगा देना है। अगर मल्टीमीटर बीप करता है, आपका बीप करके यह 7, 8, 9, 10 ऐसे रीडिंग आता है तो आपका रिंगर बिल्कुल सही है। देखिए रिंगर बिल्कुल सही है। फिर आप मोबाइल को ऑन करके कुछ गाना या कुछ सॉन्ग प्ले करके आप उसके लाइन को चेक कर सकते हैं, उसमें सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। कोई भी वीडियो या गाना प्ले करके आपको चेक करना है सब बोर्ड पर सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। भले हम अपना हाई कर दिया है, देखिए कोई भी साउंड तो अभी तो नहीं आएगा। रिंगर खुला हुआ है लेकिन सप्लाई चेक कर सकते हैं। जो 2 रिंगर के सप्लाई हैं उस पर हम चेक करेंगे। और देखिए मल्टीमीटर की तरफ देखिए 20 वोल्ट पे आपको सेट करना है। देखो कोई भी सप्लाई नहीं आ रहा है। ये 4-5 ऐसे सप्लाई आता है जब ठीक होता है तो सबसे पहले आपको ये सब बोर्ड चेंज करके देखना है। अगर सब बोर्ड चेंज करने पर सही हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो आप ऊपर ऑडियो ऐसी सप्लाई चेक करना पड़ता है। पहले हम सब बोर्ड से चेक कर लेते हैं। बहुत बार क्या होता है, सब बोर्ड ही ख़राब होता है। ऐसी में इतना ज़्यादा इशू नहीं आता है। अब करो।